Dear friends and respected parents, we have launched our website to learn NCERT maths of standard 10, Gujarati medium and English medium with base and new tricks to make the student fearless. Only 999 rupees the price for per year. Also, we keep our free videos on our YouTube channel, Revision Educations. Please share, like and subscribe our channel. Thank you, friends. Dear students, chapter number 8, exercise 8.2, question number 3 and question number 4. We enjoy both the question. Look here. The value of if 10a plus b is equal root 3 and 10a minus b is equal 1 by root 3, 0 is less than a plus b less than equal 19, find a and b, a is greater than b. Here 10a plus b is equal root 3 and the second value is given, 10a minus b is equal 1 by root 3. Now, bachcho, here 10a plus b, we look at the table, visualize root 3. 10 ka kitne ka value hai? Kaun se angle ka value? To 10, 60. 10, 60. Fir se samjho bachcho. Here 10a plus b given 1030. 1030 का वैल्यू मेरे पास 1.3 है. 1045 एंड 1060 मैंने टेबल में आपको बताया था कि ये 1 है, ये रूट 3 है. तो हम देख सकते हैं कि 1060 का 10 एंड 60 का वैल्यू रूट 3 है, तो इधर हम लिख सकते हैं 1060. बच्चों 1010 सेम है तो उसका एंगल भी सेम होगा. सो वी गॉट हियर a plus b is equal to 60, give it number 1. Now we can see here 10a minus b is equal, 10a minus b is equal 1 by root 3. So bachcho 10 kiska value 1 by root 3 hai? 1030. So we write here 1030. 10, 10, same. So their angle are also same. So we write here a minus b is equal 30, give it number 7. Now solve 1 and 2 with using the method of elimination, which we learned in chapter number 3. Okay? Here, the coefficient of b plus and minus are similar. So do equation 1 plus 2. Here, a plus b is equal 60, a minus b is equal 30, b cut, b plus a, b minus a, b cut, 1a plus 1a, 2a is equal 90, a is equal 90. This to we take in denominator, bachcho, a multiplication mein hai, we take other side in a denominator, 45 to ja, 2 cut. So a is equal 45. The value of a substitute in any equation as you like. Here sub in a plus b is equal 60. Dekho bachcho, a ka value unko mila 45, so we write here 45. B as it is equal 60. B as it is, 60 as it is. 45 take left to right, it became minus. So b is equal 50. Hence we got a is equal 45 and b is equal 50. Okay? So this is your answer. Now, question number 4. State whether the following are true or false. Justify your answers. साइन ए प्लस बी इज इक्वल साइन ए प्लस साइन बी, तो बच्चों ये फॉल्स है.
एक कभी राइट नहीं होगा. व्हाई? ध्यान रखो, सॉरी, फॉल्स. बिकॉज साइन ए प्लस बी इज नॉट अ प्रोडक्ट ऑफ साइन एंड ए प्लस बी. ध्यान रखो बच्चों, एक्स वाई प्लस जेड होता है तो हम ऐसा लिखते हैं एक्स वाई प्लस एक्स जेड. दिस इज राइट. लेकिन साइन में ए प्लस बी है तो साइन ए प्लस साइन बी इट इज रॉन्ग. ए रॉन्ग है. वाई रॉन्ग? वी अंडरस्टैंड हियर, साइन ए प्लस बी इज नॉट अ प्रोडक्ट ऑफ साइन एंड ए प्लस बी. वी कैन चेक बाय टेकिंग ए इज इक्वल बी इज इक्वल 30. ए और बी का वैल्यू 30 लो. लेफ्ट साइड में क्या दिया है बच्चों? साइन ए प्लस बी, साइन ए प्लस बी, साइन 30 प्लस 30 तो कितना हुआ बच्चों? साइन 60. और साइन 60 का वैल्यू कितना है? रूट 3 बाय 2. राइट साइड साइन ए प्लस साइन बी, साइन 30 प्लस साइन 30, साइन 30 1 बाय 2, साइन 30 1 बाय 2. दिस इज द फर्स्ट वैल्यू ऑफ अवर टेबल. ओके, और बच्चों आधा प्लस आधा कितना होगा? पूरा 1. हाफ प्लस हाफ 1 होगा. तो इसका आंसर 1 आया, इसका आंसर रूट 3 बाय 2 आया. तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट सही नहीं है, रॉन्ग है. ओके, नाउ सेकंड, द वैल्यू ऑफ साइन थीटा इंक्रीज एज थीटा इंक्रीज. अगर थीटा इंक्रीज होता है तो साइन का वैल्यू इंक्रीज होता है. अभी ध्यान रखो बच्चों, बोल सके साइन, मैंने आपको ये पढ़ाया था 30, 45 एंड 60. ओके, 1 बाई 2, 1 बाई रूट 2, रूट 3 बाई 2. उस टाइम मैंने 0 और 90 इधर लिखा था क्योंकि हम टेबल को विजुलाइज करके याद रख सके ना. अभी हम 0 को जरा ऊपर लिखते हैं तो इधर 0 आएगा, इधर 1 आएगा. अभी साइन के, साइन का जो वैल्यू दिया है, द वैल्यू ऑफ साइन थीटा इज इंक्रीज एज थीटा इंक्रीज. अगर थीटा इंक्रीज होता है तो साइन थीटा पूरा उसका वैल्यू इंक्रीज होता है. देख लो, ए क्या है? 0. ए क्या है? 1 बाई 2. तो देखो जैसे थीटा का वैल्यू इंक्रीज हो रहा है, सामने साइन थीटा का वैल्यू भी इंक्रीज होगा. सो दिस द गिवन स्टेटमेंट इज ट्रू. वी कैन सी हियर द वैल्यू ऑफ थीटा इज इंक्रीज, द वैल्यू ऑफ साइन थीटा ऑल्सो इंक्रीज. सो द गिवन स्टेटमेंट इज ट्रू. वी नो दैट द वैल्यू ऑफ साइन थीटा इंक्रीज फ्रॉम 0 टू 1. देखो 0 टू 1 इंक्रीज हो रहा है. जब थीटा इंक्रीज होगा तो ए भी इंक्रीज होगा. वी नो द वैल्यू ऑफ साइन थीटा इंक्रीज फ्रॉम 0 टू 1 एज द वैल्यू ऑफ थीटा इंक्रीज फ्रॉम 0 टू 90. सो दिस इज द राइट स्टेटमेंट. नाउ बच्चों ध्यान रखना, थर्ड, द वैल्यू ऑफ कॉस थीटा इंक्रीज एज थीटा इंक्रीज. तो हम बाजू में कॉस वाला भी लिख देते हैं बच्चों. तो कॉस का याद करो, पहले मैं 30 का लिखूंगा, 30 के बाजू में रूट 3 बाई 2, फिर 1 बाई रूट 2 की बारी, फिर 1 बाय 2 की बारी. देखो इसको इधर लिखा, इसको इधर लिखा, इसको इधर लिखा, फिर 0 1 था, क्या लिखेंगे? 1 0. नाउ वी कैन से व्हेन व्हेन द थीटा इज इंक्रीज द वैल्यू ऑफ कॉस थीटा इज डिक्रीज. कॉस थीटा का वैल्यू डिक्रीज होता है. द वैल्यू ऑफ कॉस थीटा इंक्रीज एज थीटा इज इंक्रीज, इट इज False. A false. Okay? As we know that the value of cos theta decreases from 1 to 0. देखो ये कम हो रहा है. जब theta बढ़ता है तो cos का value कम हो रहा है.
know the value of cos theta decrease from 1 to 0 as the value of theta increase from 0 to 90. Okay, bacho? So, ye false hoga. Uske baad, sin theta is equal cos theta for sin theta is equal cos theta for all value of theta. तो ये तो नेचुरली हमको लग रहा है कि ये फॉल्स है. क्यों? तो वी कैन सी योर साइन थीटा एंड कॉस थीटा. सिर्फ देखो 45 वाला वैल्यू है उसमें ही सही है, बाकी सब पे देखो साइन 30 कॉस 30. साइन 30 का वैल्यू 1/2 है, कॉस 30 का वैल्यू 3/2. वो कभी इक्वल नहीं होगा, वो कभी इक्वल नहीं होगा, सिर्फ 45 में इक्वल होता है. व्हाट इज गिवन हियर? साइन थीटा इज इक्वल कॉस थीटा फॉर ऑल वैल्यूज ऑफ थीटा. सभी थीटा की वैल्यू के लिए साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू इक्वल आएगी, वो गलत है. द गिवन स्टेटमेंट इज फॉल्स बिकॉज फॉर ऑल द वैल्यू ऑफ थीटा थीटा अदर देन 45 के सिवा दूसरे थीटा के वैल्यू के लिए साइन थीटा और कॉस थीटा इक्वल नहीं होते. Easy. We take example sine theta. Sine 30 is equal 1/2 and cos 30 is equal to 3/2. तो इसमें तो equal है ही नहीं. So only for theta is equal 45. तो sine 45 cos 45 is equal 1/2. So given statement is wrong, the false. And now last and fast, what a is not defined for a is equal 0. The given statement is true. Why bachcho? क्यों true है? Because देखो cos theta is equal, formula क्या है बच्चों? Cos 0 upon sin 0. Sorry, cos theta upon sin theta. Cos अगर हम 0 लिखेंगे तो cos 0 upon sin 0. बच्चों cos 0 का value कितना है? Check करो. 1 तो 1. Sin 0 का value कितना है? 0. 1/0. किसी भी नंबर को हम जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते. वी कैन नॉट डिवाइड एनी नंबर बाय जीरो. हियर साइन जीरो इज इक्वल जीरो, कॉस जीरो इज इक्वल वन, गिव्स कॉस जीरो इज इक्वल कॉस जीरो अपॉन साइन जीरो 1/0, एंड डिवीजन बाय जीरो इज नॉट डिफाइंड. सो गिवन स्टेटमेंट इज ट्रू. ओके, थैंक यू फ्रेंड्स.